بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وصلى الله على نبينا محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. محترم حاضرین, کل کے قیام اللیل یعنی تراوی میں ہم نے سورہ بقرہ کے آخری حصے اور سورہ آل عمران کے ابتدائی حصے کو سنا تھا. آج کی قیام اللیل میں سورہ آل عمران کے بقیہ حصے کو اور سورہ نساء کے ابتدائی حصے کو سنا. ہمارے سامنے سورہ آل عمران ہے. سورہ بقرہ کا تذکرہ کرتے ہوئے اس کی فضیلت میں وارد ہونے والی حدیث آپ نے سنی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زہراوین کہہ کر سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کا ذکر کیا اور کہا کہ اس کی تلاوت اور قرأت کا اہتمام کیجئے, اس لیے کہ قیامت کے دن یہ دونوں پڑھنے والے کے اوپر سایہ بن کر آئیں گے اور اللہ رب العالمین سے پڑھنے والے کے حق میں حجت پیش کریں گے. یہ فضیلت کے لیے کافی ہے. اس سورہ کی ابتدائی آیتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد روایتوں میں یہ بیان کیا گیا کہ اس میں اعظم بھی آیا ہوا ہے, ایک الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے. اور دوسری آل عمران کی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, یہ سورہ آل عمران کی ابتدائی آیت ہے. اس میں اعظم ہے. اس سورہ کے آخر میں جو آج آپ نے سنا, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, ان آیتوں کا تذکرہ آپ نے سنا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو کبھی نیند سے بیدار ہوتے تو یہ آیتیں تلاوت کرتے ہیں. ایک روایت ہے جو سلسلہ صحیحہ میں البانی صاحب نے ذکر کیا کہ حضرت بلال کہتے ہیں کہ ایک دن وہ صلاۃ فجر کے لیے اذان دینے کے لیے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہنچے تو دیکھا آپ رو رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اشک بہا رہے ہیں, آنسو بہا رہے ہیں. پوچھا, یا رسول اللہ ما یبکیک, اللہ کے رسول آپ کو کون سی چیز رلا رہی ہے, جبکہ آپ کی شان اور معاملہ تو یہ ہے کہ آپ کے اگلے پچھلے گناہ لفظ کے اعتبار سے کہہ رہے ہیں, نبی کا گناہ ہوتا ہے یا نہیں وہ ایک تفصیل ہے, معصوم عن الخطا ہم کہتے ہیں, تو آپ تو بخشے بخشائے ہیں, پھر آپ کس بات پر رو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا, واہ کا یا بلال, ارے بلال تمہارا برا ہو, یہ ایک انداز ہے بولنے کا. وما یمنعنی ان ابکی, مجھے روکنے سے کون سی چیز روکے گی جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج کی رات مجھ پر یہ آیتیں نازل کی, انا فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, یقیناً آسمانوں اور زمین کی پیدائش تخلیق میں اور رات اور دن کی گردش میں اولو الالباب یعنی عقل والوں کے لیے, عقل و ذہن رکھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. الذین یتفکرون فی خلق السماوات والارض, جو آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں, اور وہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے رہ کر, بیٹھ کر اور اپنے پہلوؤں پر لیٹ کر. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے ہیں. ربنا, پھر جب غور و فکر کرتے ہیں تو کس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ پروردگار نے یہ سب کچھ بنایا, اور بنایا تو حکمت کے تحت بنایا, بنایا تو بے مقصد نہیں بنایا, مقصد ہے اور وہ مقصد کیا ہے کہ لوگوں کو آزمائے اور آزمانے کے بعد ان کو انعام یا سزا دے وے, اور وہ سزا کی کا ٹھکانہ جہنم ہے. لہذا وہ آگے کہتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار, پروردگار تو نے یہ آسمان زمین اور ساری کائنات باطل بیکار نہیں پیدا کی, تو پاک ہے کہ کوئی بیکار کام کرے,
तू पाक है, लिहाजा तू हमें जहन्नम की आग से बचा। उसके बाद जो दुआएं हैं, शेख अब्दुल मालिक रमजानी ने अपनी सूरह आल इमरान पर जो बहस की वो सिर्फ उन दुआओं का तज़किरा किया, लेकिन हम दूसरी तरफ से सूरह आल इमरान पर एक सरसरी नज़र डाल रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के सिलसिले में आपने आखिर तक पढ़ा, इन्ना फी खल्क़ि समावात से लेकर आखिर तक, और फिर उसके बाद फरमाया वैलुल लिमन क़रअहा वलम यतफक्कर फीहा। हमें और आपके लिए नसीहत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप खुद रो रहे हैं और कह रहे हैं कि ये कुरान की आयतें अगर कोई शख्स पढ़ रहा है और पढ़ने के बाद इसमें गौर व फिक्र नहीं करता तो उसके लिए वैल है, तबाही है। लिहाजा हर मुसलमान को इन आयतों को पढ़ते हुए, इनसे गुजरते हुए ये ख्याल रखना चाहिए, एहतमाम करना चाहिए कि इस पर तदब्बुर करे, गौर व फिक्र करे। ये सूरह आल इमरान से की फजीलत से मुतालिक कुछ बातें आगे पीछे की। जहाँ तक इस सूरह के नाम का ताल्लुक है, जैसा कि हम जानते हैं आले इमरान, इमरान का ख़ानदान, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान और उनके ख़ानदान को आले इमरान कहा जाता है। कुरान में कई मकामात पर है कि अल्लाह ताला ने आदम को, नूह को, इब्राहिम और उनके खानवादे को और आले इमरान को फजीलत बख्शी, इनको इज्जत अता फरमाई। कुरान की एक पूरी लंबी सूरह सूरह बकरा के बाद उनके नाम से मौसूम है, ये उनकी फजीलत और इस ख़ानदान की अहमियत अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक उनके तकर्रुब की वाज़ह दलील है। ये ख़ानदान दीन की खिदमत में और अल्लाह के रास्ते अल्लाह तबारक व तआला के दीन की खिदमत करने में बड़ा पेश था, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चूँकि इस ख़ानदान का और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जो हज़रत मसीह की वालिदा बनी उनका तज़किरा किया है, उनके वाक़ियात का जिक्र किया है, इस मुनासबत से इस सूरह का नाम आल इमरान है। और हमने ये भी जिक्र किया कि फिर इसी तनाजुर में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुत्तबईन जो बाद में नसारा कहलाए, जिनको हम और आप ईसाई नसरानी कहते हैं, कुरान उनको नसारा कहता है, हाँ मसीही कहा जाता है लोग कहते हैं, कुरान ने नसारा कहा, उनका तज़किरा है जो अज़्ज़ालीन थे, गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलज़्ज़ालीन के तज़किरे में हमने पढ़ा कि आल इमरान में बेशतर हिस्सा उनके ताल्लुक से है, अगरचे के ज़िमनन यहूदियों का जिक्र भी है। चुनांचे ये इस सूरत का नाम इस एतबार से है और ज़हरावैन जो अल्लाह के रसूल ने जिक्र किया अज़्ज़हरा यानी रोशन, तो उसके हदीस में जिक्र होने की वजह से इसका एक नाम अज़्ज़हरा है, जिसका माना है कि रोशनी जो कि चलने वालों के लिए हिदायत का, सिरात मुस्तकीम का रास्ता खोलकर साफ तरीके से बयान करती है। इस सूरह के का मरकज़ी मज़मून कल हमने शेख अब्दुल मालिक के खुलासे और गुफ्तगू के तनाजुर में जाना था कि सूरह बकरा का महवर और नुक्ता, मरकज़ी और महवरी नुक्ता तक्वा है, तक्वे के साथ मदद जुड़ी है दुनिया और आखरत में, पूरी शरीयत पर अमल करता है आदमी, सूरह बकरा के अहकाम जो मजकूर हैं उस पर अमल करता है, मुत्तकी बनता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के इनाम का गोया मुस्तहिक बनता है। यहाँ हम कह सकते हैं कि इस सूरह का मरकज़ी उनवान या मौजू है कि दीन पर साबित कदम रहना, जम जाना, दीन को इहदिना सिरातल मुस्तकीम हमने कहा, अल्लाह ने बताया, और इस सूरत में ख़ास तौर से ऐसे असबाक दुरूस और हिदायत इरशादात फरमा रहा है रब्बुल आलमीन कि अगर इन तालीमात को एक बंदा अपने जहन और दिमाग में रचा बसा ले तो दीन पर साबित कदमी की तालीम और तरबियत उसे मिलेगी और बहुत सारे एतराज़ात और बहुत सारे हालात और वाक़ियात के नशेब व फराज, दुश्मनों का गलबा, गैर मुस्लिमों का हम पर चढ़ाई करना, मुसलमानों का शिकस्त खाना, कमज़ोर होना, कहीं बेबसी और बेताकती का मुजाहरा होना, ये चीज़ें इंसान को मायूस नहीं करेगी, हौसला देगी और आगे बढ़ने की साबित कदम रहते हुए आगे बढ़ने की का जज्बा देगी। ये सूरह में ऐसे मजामीन मौजूद है, यानी दीन पर साबित करना। आप देखें कि इब्तदाई आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बड़ी प्यारी दुआ सिखाई, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, परवरदिगार हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर, गुमराह और मुनहरिफ ना कर हिदायत देने के बाद, ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा, और अपने पास से तू हमें रहमत से नवाज, रहमत बहुत वसी है, इल्मी, अमली, दौलत, दुनिया, आखिरत सारी रहमतें उसमें आ गई अल्लाह की, अपने पास से खुसूसी रहमत से नवाज, इन्नका अंतल वहाब, यकीनन तू ही नवाजने वाला देने वाला है, अल वहाब है। तो अब यहाँ पहला टुकड़ा देखिए कि अल्लाह ताला से हम दुआ मांग रहे हैं कि हिदायत मिलने के बाद टेढ़े ना हो जाएं, गुमराह ना हो जाएं। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग बाज़ मरतबा आप देखें कि अपने आप को ज़्यादा ज़हीन अकल वाला समझकर, ज़्यादा इल्म वाला समझकर भी गुमराही का शिकार हो जाते हैं। कुरान हदीस में जो कुछ मजकूर है रसूल और सहाबा कराम से आगे बढ़ जाते हैं,
और नतीजे में गलत रास्तों पर चले जाते हैं। असर की नमाज के बाद तज़किरा हो रहा था मुनकरीन हदीस, उसमें ज़्यादातर आप लोग, आपको ऐसे ही लोग मिलेंगे। हिदायत मिलने के बाद एक आदमी को कुरान हदीस का दीन मिल गया, अहलुल हदीस हो गया, सलफ़ी सहाबा कराम के मनहज को जान गया, उसके बाद मुनहरिफ हो रहा है, तो ये हिदायत के बाद इन्हराफ है। नबी करीम सल्लम ये दुआ और हदीस में करते थे, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों को फेरने वाले। हज़रत आयशा सिद्दीका कहती हैं कि आपकी ज़्यादातर दुआ ये होती थी। इस एहतमाम को देखिए कि ऐ दिलों को फेरने वाले, मेरे दिल को अपने दीन पर जमा दे, साबित कदम बना दे। बहुत ज़रूरी है ये दुआ मांगना और इसके लिए चौकन्ना रहना। हमारे यहाँ जो ख़ानदानी मुसलमान और होते हैं ना, वो दीन की, इस्लाम की, इस्लामी तालीमात की कदर कीमत नहीं जानते। ऐसे ही ख़ानदानी अहले हदीस भी हैं, ये लड़ते भिड़ते ज़्यादा हैं, काम कम करते हैं, जज्बा कम नज़र आता है, इल्ला माशाअल्लाह, सब नहीं होते। ये कदर नहीं कर रहे हैं, साबित कदमी नहीं है, अपने आप को इस गलत फहमी में मुब्तला किए हुए कि हमको बहुत इल्म है और हम सही अकीदे वाले हैं, जन्नत हमारी पक्की है। ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए, बल्कि हमेशा अपने आप को कमतर समझ के इल्म में कम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं रब्बे ज़िदनी इल्मा, सैयदुल मुरसलीन इल्मुल अव्वलीन वल आखिरीन के जामे कह रहे हैं कि मेरे इल्म में इजाफा कर। और हम किस मकाम पर पहुंच गए कि अपने आप को समझते हैं कि दरस कुरान की, दरस हदीस की, उलमा की मजलिस की, कुरान हदीस के सीखने की ज़रूरत नहीं है। जो ऐसा समझता है वो बहुत बड़े इन्हराफ का और शैतानी फरेब का शिकार है। दुआएं करना चाहिए। तो शुरू में अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत के इब्तदाई आयतों में ये दुआ सिखाई, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, और आखिर में जो आज हमने सुनी सूरे आल इमरान की आखिरी आयत, हाँ, के या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्बिरू वसाबिरू वराबितू वत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ ईमान वालो, हाँ, तुम साबित कदम रहो, इस्बिरू जमे रहो, साबित कदम रहो, वसाबिरू और एक दूसरे को थामे रखो, खुद भी जमे रहो और एक दूसरे को भी जमाए रखो, सामे रखो, वराबितु और जिहाद के लिए अल्लाह के रास्ते में मेहनत और कोशिश करने के लिए तैयार रहो और अल्लाह से डरते रहो, तक्वा इख्तियार करते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। तो दीन पर जमना, दुआ मांगी, और आखिर ये इब्तदाई था, ये इंतहाई था, ये दरमियान है। अब सूरह आल इमरान के जो मजामीन हैं उस पर हम सरसरी सा नज़र डालें। इस सूरत के दो हिस्से बाज़ उलमा ने किए कि एक हिस्से में अल्लाह तबारक व तआला ने हमको ये बताया है कि खारजी अंदाज में मुसलमानों के बाहर से जो इस्लाम पर, मुसलमानों पर हमले होते हैं, आज अगर उसकी तफसील पढ़े, मोटी मोटी किताबें लोगों ने लिखी, कहां कहां से इस्लाम और मुसलमानों पर हमला हो रहा है, गैर मुस्लिम यहूद नसारा हुनूद कैसी कैसी साजिशें कर रहे हैं, कौन सा रास्ता है जहां से नहीं आ रहे। जो टी शर्ट पहनते हैं ना हमारे नौजवान, या आप किताबों में पढ़िए, इस टी शर्ट के रास्ते से भी जो है वो अपना जहन, अपनी फिक्र को डालने की कोशिश करते हैं, ऐसे स्लोगन उस पर लिखते हैं। इक्तसादियात के रास्ते से, तालीम के रास्ते से, स्कूलों और कॉलेजों में, मीडिया से, टीवी से, फिल्मों से, मुसलमानों के खिलाफ एतराज़ करके, मुसलमानों में कुछ लोगों को लॉन्च करके, राफजी सूफी उनके रबते में, कनेक्शन में रहते हैं, कई ऐसे लोग, आज भांडा फूट चुका है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के दीनी यहाँ संस्था चला रहे हैं और वहाँ जाने के बाद सेनेटर्स को खिताब करते हैं और बताते हैं इस्लाम और मुसलमानों की ये कमज़ोरियाँ हैं। ये मैं हवाई बात नहीं कह रहा हूँ, अल्लाह के घर में पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। हाँ, अभी आजकल मुझे पोस्ट बताया किसी ने कि वो एक नोमानी साहब ने जिक्र किया कि वो RSS के दफ्तर में गए तो देखा कि कुछ कासमी और नदवी उलमा जो हैं वो टिक लगा रहे हैं कुरान हदीस से कुछ बातें कि इस्लाम पर कहां से एतराज़ किया जा सकता है निशानदेही करना। तो उन्होंने मौका पाकर उनसे कहा कि तुमको शर्म नहीं आती, कहा कि भाई मौलाना साहब हमको ये लोग 1-1.5 लाख की तनख्वाह दे रहे हैं, हम इनके लिए सर्विस काम कर रहे हैं, आप दीजिए, हम इनको छोड़ के आपके पास आ जाएंगे। ये सही हो या गलत हो, ऐसे वाकयात हो रहे हैं, हमारे उलमा को, हमारे दरमियान के लोगों को इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी जो तस्करा होते हैं हमारे यहाँ, लोग सवाल करते हैं वो अली असगर इंजीनियर, वो फलां डेमा, मैं बहुत खुल के, बहुत वाज़े अंदाज में और इस जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ कि ये बराए रास्त हो या बिर रास्त हो, डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली, ये गैरों से यूज़ किए जाने वाले लोग हैं। मुसलमानों में ऐसी कई तहरीकें चल रही है नौजवानों को भड़काने की, जो खारजियत, बातिनियत और शरीयत राफजियत की बुनियाद पर फैलाई जाती है, इनको इस्तेमाल किया जाता है, मुसलमानों को नुकसान हो, बोलते ये हैं कि हम इस्लाम मुसलमानों की खिदमत कर रहे हैं और नुकसान पहुँचाया जाता है इसलिए। अभी देखिए फ़लस्तीन में हम रोना रो रहे हैं, दुआएँ मांग रहे हैं, बच्चों और औरतों की तस्वीरें, उनकी भूख प्यास, टूटे हुए घर,
जख्मी, अपाहिज, मर मरने वाले, शहीद होने वाले देख नहीं जाते वहां से, लेकिन ये इतने सख्त दिल है कि सौदेबाजियां करते हैं। और यूरोप और अमेरिका को, इसराइल को जंग बंद ना करने का जवाब पेश करते हैं ये लोग। ये मेरा मौजू या इस वक्त बयान करना मकसूद नहीं है, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूं सूरह आल इमरान के एक हिस्से में कि मुसलमानों को बाहर से जो हमले होते हैं एक वो है, और एक अंदर से ये जो हमारे टूट फूट होती है, इख्तलाफात होते हैं हमारे दरमियान, जो आस्तीन के सांप होते हैं, जो गैरों का आलायकार बनते हैं, इन दोनों का जिक्र करके मुसलमानों को कैसे कुव्वत हासिल करना चाहिए, अपना तहफ्फुज़ करना चाहिए, दीन पर जमे रहना चाहिए, जमात की हिफाजत करना चाहिए, ये सूरह आल इमरान के दो हिस्सों में बयान किया गया है। पहले में कहा कि सूरह एक आयत एक से लेके 120 तक हमको जो है खारिजी तौर से जो अफकार और नजरियात के हमले हमारे खिलाफ हो रहे हैं उसका सामना कैसे करना है, कुरान का एक ये सूरह आल इमरान का ये हिस्सा उस पर दलालत करता है कि ऐसे में जो हमारे खिलाफ यलगार हो रही है कैसे दीन पर कायम रहना, साबित कदम रहना। हाँ, और ये इसमें आप देखेंगे कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईसाइयों से, ईसाई पादरियों के ग्रुप से, नसारा नजरान, नजरान के पादरी आए थे, उनसे आपका निकाश, मुनाजरा और बहस मुबाहसा हुआ। फिर मुबाहले की भी बात हुई, जिससे बाद में वो मुकर गए कि आप अपने अब्बा खानदान को, घर वालों को, और अपने करीबी लोगों को बुलाइए, हम अपनों को बुलाते हैं। सुम्मा नब तहील फना जान लानत अल्लाह अलल काज़िबीन, हुफ़ाज़ किराम सही पढ़ा मैंने जी, कि फिर हम ये कसम खाएं और जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत भेजे। नसारा पादरी लोग पीछे हट गए कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते, मुबाहला नहीं करेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनसे मुनाजरा हुआ, मुआजहा हुआ। नौजवानों को, नई नस्ल के लोगों को सूरह आल इमरान पढ़ना चाहिए, और बहुत ही शानदार दुरूस हैं। यहाँ हम बहुत ही इख्तिसार के साथ सिर्फ इशारे कर रहे हैं। दूसरा हिस्सा, दूसरा हिस्सा जो आयत नंबर 121 से आयत नंबर 200 तक है, इसके बारे में अहले इल्म ने कहा कि ये दाखली तौर पर जो हमारे सामने मुख्तलिफ चैलेंजेस, इख्तलाफात आते हैं, हमारे दरमियान के कुछ मुनाफिकीन या बेवकूफ़ लोग मुसलमानों के इत्तेहाद को पारा पारा करते, छोटी सी बात रहती है बड़े मुखलिस बन जाते हैं, एक इख्तिलाफ को पकड़ लिया उसकी वजह से जमात में, मस्जिद में दो टुकड़े कर दिए। दो टुकड़ा करना बहुत बड़ा मसला है ये नहीं समझते, उस एक चीज़ को पकड़ के अना का मसला बनाते हैं। हमारे यहाँ ये शऊर तरबियत के फुकदान की वजह से अदम शऊर है, अनानियत है, सब्र का ना होना है, बड़े मसले और बड़े फ़ायदे को समझने की सलाहियत का ना होना है, जिसमें आज हमारे यहाँ बड़े बड़े अकलमंद लोग मुब्तला हैं इस बीमारी में। छोटी सी बात, अड़े रहेंगे, बहस करते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। सहाबाए किराम में ये था कि इख्तलाफ हुआ, ठीक है, मैं इस मौकिफ पे हूं, वो इस मौकिफ दलील हमने दे दी, अब वो माने ना माने, हम माने ना, मिलजुल कर भाई की तरह काम करें। हम मनवाने के चक्कर में, जहां रमजान आया दो चार मसले ऐसे हैं कि वो रोजा पूरा महीना चलते हैं और रमजान खत्म, हम अपने अपने घर चले गए, अहम मसले से शैतान ने हटा दिया इसमें छोड़कर। तो खैर, दाखली तौर से, ये मैंने एक जिम्मी बात कही, दाखली तौर से हम कैसे चैलेंजेस का सामना करके कायम रहें अपने अंदर, ये पूरा मामला आप खास तौर से आज जो सूरतें पढ़ी गई, सूरत में कई रुकुआत में गजवाए उहुद, गजवाए उहुद गजवा, गजवा जंग को कहते हैं, गजा यकजू के माने इरादा करना, इस्तिलाहन उस जंग को गजवा कहा जाता था जिसमें जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम शरीक हुए, तशरीफ ले गए, बाद में दूसरी जंगों को भी गजवा कहा जाने लगा। ये गजवा उहुद जो सन 3 हिजरी में शव्वाल के महीने में वाक़ हुआ था, उस गजवे का इस सूरह आल इमरान में अच्छा खासा तज़किरा है, उस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिदायत हैं, तबसरे हैं, ज़रूर पढ़ना चाहिए तफसील से, इसकी कुरान की आयतों के साथ साथ सीरत की दो चार किताबें ज़रूर पढ़िए। गजवा उहुद में आजकल मुसलमानों के जो हालात हैं, जिससे बहुत से लोग बददिली का, मायूसी का शिकार होते हैं कि अरे वो गालिब हो रहे हैं, मुसलमान मारे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, पस्त हैं, दबे जा रहे हैं, तो इसमें क्या हिकमतें हैं रब्बुल आलमीन की? कायनात का कोई पत्ता अल्लाह की मशीयत के बगैर नहीं हिलता, अब मुसलमान मारे काटे जा रहे हैं, उसके क्या असबाब हैं? ये आपको इस सूरह आल इमरान और गजवाए उहुद के तबसरे में बतौर खास में, अल्लाह रब्बुल आलमीन जालिमों को जो मुसलमानों पर जुल्म कर रहे हैं, मस्जिदों को ढा रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, कत्ल गारतगरी मचा रहे हैं, गलत जालिमाना कवानीन बना रहा है, फिर भी उनको हुकूमत दे रहा है, फिर भी उनको ढील दे रहा है, क्यों? आज जो आयतें पढ़ी उसको आप गौर से सुने, तसल्ली मिलेगी।
कि अल्लाह ताला इसलिए ढील दे रहा है कि वो आखिरत में उनका कोई हस और कोई हिस्सा ना रहे, उनको इसलिए ढील दे रहा है कि वो गुनाह पर और गुनाह करते जाएं, मुसलमानों को आजमाइश में डाल रहा है, वो सब्र करें, साबित कदम रहें, मुश्किल हालात में भी दीन पर जमे रहें। तो खरे खोटे में फ़र्क होता है कि कौन सच्चा पक्का मुसलमान है, कौन सिर्फ जबानी जमा खर्च करता है। तो जो सच्चा मुसलमान है वो छन कर बाहर आ जाएगा, वो खालिस तौर पर निखर जाएगा और अल्लाह के यहाँ वो अज्र व सवाब का मुस्तहिक करार पाएगा। ये सब इस दारुल इम्तिहान के लिए लाजमी और ज़रूरी चीज़ें हैं। तो दूसरे हिस्से में अल्लाह तबारक व तआला ने ग़ज़वा उहुद के अहदास और उस पर मुरत्तब होने वाले मामलात के ज़िम्न में मुसलमानों के दाखिली तौर से किस तरह साबित कदमी अख्तियार करनी है, इसकी तालीमात दी। पहली किस्म में जो है मुनाकशा हुआ, दूसरी किस्म में, पहली किस्म में जो मुनाकशा हुआ उसमें ये तज़किरा है कि आदमी निकाह से पहले मुसलमानों के अकीदे को मजबूत बनाए। दूसरों से भिड़ना है, अब हमारे यहाँ भी नौजवान खुद अपना दीन सीखे नहीं हैं, मनहज को समझे नहीं हैं, अकीदा जाने नहीं हैं और निकल जाते हैं कुछ लोगों को देखकर टीवी चैनल पे कि हम उनके जैसे बनेंगे, कोट पटलून टाई बैंड लिया, दो चार आयतें याद करके तकरीर याद कर ली, तकरीर बोलने लगे, उलमाए के बारे में कुछ फतावे की किताबें हैं उसको दे सवाल जवाब की शक्ल में जवाब देने लगे, कुरान ठीक से नहीं पढ़ रहे हैं, संस्कृत बता रहे हैं, कुरान पढ़ना नहीं आता संस्कृत, ये दीन की तबलीग का तरीका नहीं है। जगह पर जगह और मौका रहेगा तब उसको पढ़ा जाएगा, उनको रद्द किया, फैशन बन गया, लोग मुतासिर भी हो जाते हैं, अपने यहाँ जहालत तसल्ली मिलती है कि अरे देखो संस्कृत से साबित हो रहा है ये, लेकिन उसकी वजह से ज़िमनी तौर से क्या कुछ खराबियाँ आती हैं इसका उनको एहसास और इदराक नहीं होता। तो किसी दूसरे से हमको भिड़ना है, मुकाबला करना है, उससे पहले आप अपने घर में, अपने समाज में, अपने दरमियान मुसलमानों के अकीदे को मजबूत बनाएं। सूरह आल इमरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वल मलाइकातु व उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त, और फिर उसके बाद की जो आयत नंबर 19-20 है उसको पढ़िए, मैं अगर उसको छेड़ूंगा तो पूरा वक्त उसमें चला जाएगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने और फरिश्तों ने और उलुल इल्म ने गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद और माबूदे बरहक नहीं है। फिर उसके बाद सिलसिला चला कि आप पहले ये खुद गवाही देने वाले बन जाएं, यकीन कर लें कि अल्लाह के सिवा ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। और फइन हाजुका फकुल असलम तो वजही वजही लिल्लाह व मन तबान, अगर ये आपसे झगड़ा कर रहे हैं तो फिर ये कहो कि मैंने अपने आप को, अपने चेहरे को अल्लाह के सामने झुका दिया, मैंने भी और मेरे मुत्तबेईन ने भी, हम अल्लाह के सामने झुके हुए हैं, अल्लाह की के दीन को मानते हैं। ये तरबियत होनी चाहिए। अब मुखालफत हो, कोई हमारा मजाक उड़ाए, कोई कुछ टीवी चैनल पे बोले, कोई अखबार में लिखे, कोई एतराज़ करे, हम कहेंगे हम उस अल्लाह के दीन को मानते हैं जिसके सिवा किसी को इबादत के लायक नहीं मानते, ये साबित कदमी होनी चाहिए। मैं अक्सर कहता हूँ टीवी चैनल पे, कोई माइक पे, कहीं किसी से पूछे, अगर कुरान हदीस की कोई बात आपको मालूम है कि ये ऐसे है, कुरान हदीस में ये है कि चार शादी की इजाज़त है, अब कोई मजाक उड़ा रहा है, कोई टीवी चैनल पे आपसे सवाल करा, अरे ऐसा है क्या, तो दबने का नहीं, आम जबान में बोला, एहसास है कमतरी के शिकार नहीं होना, हमें ये यकीन होना चाहिए कि ये अल्लाह का दीन है ना, तो इससे सही कुछ हो ही नहीं सकता, है ही नहीं, और ये सही है। ये चार की इजाजत में बहुत सी हिकमतें हैं, फायदे हैं मुसलमानों के, इंसानों के, इंसानी समाज के, इनफरादी इज्तिमाई समाजी इक्तिसादी मसाइल का हल है, बच्चों की तरबियत का हल है, बेवा मुतल्लकाओं के मसाइल का हल है, ज़िना बदकारी के रास्तों को बंद करने का की हिकमतें हैं, बहुत फायदे हैं, और यही सही है। जहां ये इजाजत नहीं है वहां खराबियां हैं, बीवियां नहीं बनाते हैं तो दोशीज़ाएं बनाते हैं, आज का क्या कुछ हो रहा है उस समाज में, हाँ वो रिलेशनशिप क्या लिव इन रिलेशनशिप, तू नहीं और सही और नहीं और सही, जितने दिन जमा आपके साथ नहीं जमा उनके साथ, औलादुल ज़िना की कसरत है, यूरोप अमेरिका में एक बड़ी तादाद ऐसी है जिनके बाप का पता नहीं है बच्चों का, सदर भी बन जाते हैं ना जाने क्या क्या बन जाते हैं, और फिर जिस्मानी बीमारियां एड्स सुजात आतिशक उसकी वजह से 20 बेरारवी से शादियां ना करने से और क्या क्या मसाइल पैदा हो रहे हैं, ये सब जानिए। नहीं जानते हैं तब भी कहिए कि कुरान हदीस की जो तालीम है उसमें ही हमारे लिए सेफ्टी है, अमन है, चैन है, हमारा फायदा है दुनिया का भी आखिरत का।
तो ये मुसलमानों की तरबियत पहले ऐसी होना चाहिए। आयत 18 से लेके 20, फिर उसके बाद 83-85 उन आयतों का तस्करा है, मैं उसे जिक्र नहीं कर सकता। इसी तरीके से गैर मुस्लिमों से या मुसलमानों से या कुछ लोगों से हमारा इख्तलाफ है, तो अब उनसे बात करनी है तो एक माहौल बनाया जाए। जंग मसाइल का हल नहीं है, आजकल बहुत बोला जाता है बातचीत, तो अल्लाह ताला ने बताया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में तालीम दी गई, और आप बादशाहों को ख़त लिखते थे, तो ईसाइयों और अहले किताब को क्या कहते थे, तआलौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, के हमारे और तुम्हारे दरमियान जो मुश्तरक कलमा है, जो आप भी मानते हैं हम भी मानते हैं, उस पर आ जाइए, फिर वहाँ से बात करते हैं। तो पहली मुश्तरक चीज़ क्या थी, कुरान ने कहा कि हम अल्लाह के सिवा किसी की, ये सूरह आल इमरान की आयत है, हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे, शिर्क नहीं करेंगे और सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे, तो मुश्तरक कलमा ढूंढा जाए। इसी तरीके से दलायल और बराहीन पेश किए जाए, दावत देनी है ना गैरों से, उनके चैलेंजेस का मुताला का गरज करना है, तो एक मुसलमान भलाई को, मुबल्लिग को, आलिम को, मुसलमान शख्स को दलायल और बराहीन से आरास्ता होना चाहिए। देखिए अल्लाह ताला ने बताया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले ये लोग कहते हैं कि हज़रत ईसा अल्लाह के बेटे हैं। इस कुरान की आयत में, कुरान की इस सूरत में कई आयतों में उसका रद्द किया गया और बड़ी मजबूत दलीलें दी गई है। मिसाल के तौर पे इसमें कहा गया कि इन्ना मसल ईसा इंदल्लाह का मसल आदम खलकहु मिन तुराब, आप कह रहे हो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हो गए, इस वजह से वो अल्लाह के बेटे बना दिया, नऊज़ु बिल्लाह, तो ये तो माँ के जरिए से पैदा हुए ना, सिर्फ इस बुनियाद पर आप उनको अल्लाह का बेटा कह रहे हो, तो आदम की के बारे में क्या कहोगे, वहाँ तो ना माँ है ना बाप है, कि ईसा की मिसाल आदम की तरह है, अल्लाह ने उन्हें मिट्टी से पैदा किया, उनका ढांचा बनाया फिर उसमें रूप हुई, ना बाप है ना माँ है, तो अगर ये बगैर माँ के होने से अल्लाह के बेटे बन गए आपकी निगाह में, तो फिर हज़रत आदम के बारे में क्या कहोगे, उनके बारे में नहीं कहते। तो जिस तरह अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला के तहत बगैर माँ बाप के आदम को बना दिया, पैदा कर दिया, तो क्या बईद है अल्लाह के लिए कि बगैर बाप के हज़रत ईसा को हज़रत मरियम के बतने से पैदा कर दिया, ये कितनी ज़बरदस्त दलील है। इसी तरीके से और भी मकामात पर उनका रद्द किया गया, आयत नंबर 59 से 59 से लेकर 80 तक आप पढ़ जाइए। फिर उसके बाद अहले किताब को झुटलाने के सिलसिले में डराया गया कि झुटलाने और तकजीब का कि रविश इख्तियार ना करें, आप देखने के दुनिया में जिन लोगों ने मासी में ये रविश इख्तियार की, सच्चाई को झुटलाया, कुछ दिन उछल कूद करते हैं, दिखाई देते हैं लेकिन टिकते नहीं हैं, उनको बका नहीं हो मिलती, अजाब का शिकार होते हैं, ये कुरान की आयतों में जिक्र है 75-113 में। इसी तरीके से एक और भी बात है कि उनका रद्द करने के साथ साथ अगर उनके अंदर कुछ खूबियाँ हैं तो अल्लाह ताला ने उन खूबियों को तस्लीम किया, खास उनकी नहीं, जो अंबिया हैं, जो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के अखलाक थे और उनके अंदर कुछ खूबियाँ थी, हाँ, जैसे आयतें हैं कि वमिन अहली किताबे मन इन तामन हो बेदीनारी, हाँ क्या है, युअद्दी ही इलैक, हाँ वमिन हूँ मन तामन हो बेकिंतारिन, मन इन तामन हो बेकिंतारिन ला युअद्दी ही इलैका इल्ला मा दुमता अलैहि कायमा, कल पढ़ी गई है कि अहले किताब में कुछ ऐसे लोग हैं कि अगर एक दीनार भी आप उनको अमानत के तौर पर देवें, हाँ तो क्या है, मैंने गलत पढ़ा, कोई हाफिज है यहाँ, ओमिन अहली किताब है मन, अगर उन्हें आप एक दीनार भी दें तो वो अमानत से लौटा देंगे, और एक कुछ ऐसे हैं कि किंतार हो या एक दीनार हो, शायद मैंने उल्टा पढ़ दिया, हाँ अल्लाह माफ़ करे, तो अगर आप जब तक कायम नहीं रहेंगे आपको आपकी अमानत लौटाएंगे नहीं, यानी उनमें कुछ अच्छे हैं कुछ बुरे हैं। इसके अलावा अंबियाए अहले किताब का तस्किरा भी है, सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम एक खातून थी, इसमें गोया एक इशारा ये भी है कि ख़वातीन में भी कुछ बाकमाल ख़वातीन होती हैं और हो सकती हैं, हमारी माओ बहनों के लिए एक नमूना है कि जन्नत और जहन्नम मुसलमान मर्दों के लिए सिर्फ नहीं बनी, औरतों के लिए भी है, जिस तरह मर्द आला मकाम अल्लाह का तकर्रुब हासिल कर सकते हैं उसी तरह ख़वातीन भी हासिल कर सकती हैं, आगे इसका तस्करा हम करेंगे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम उन कामिल ख़वातीन में से हैं जिनका तस्करा अल्लाह ने किया, हज़रत ईसा की विलादत
मुजज़ाना तौर पे करामत के तौर पर हुई, और फिर इनके नाम से जहाँ आल इमरान सूरह आल इमरान है, आगे खुद हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के नाम से एक मुकम्मल सूरह है। इसी तरीके से इस सूरत में अंधी तकलीद से, अहले किताब की अंधी तकलीद से मना किया गया उनके अकीदे के फसाद के वाजे हो जाने के बाद। नौजवानों को रुक कर मैं यहाँ कहना चाह रहा हूँ, अहले किताब में कुछ खूबियाँ थीं, उनके पास अल्लाह की नाजिल करदा आसमानी किताब मौजूद है, अगरचे मुहर्रफ है। वो जिन नबियों को मानते हैं वो सच्चे नबी हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ईसाई दोनों को मानते हैं, यहूदी जो है हज़रत मूसा तक मानते हैं, और तौरात और इंजील को मान रहे हैं, आसमानी किताब है। लेकिन ये क्लियर हो गया कुरान की आयात से और बहुत सारे दलाइल से कि उनके उनका अकीदा महफूज नहीं है, उनके अंदर बहुत सारी खराबियां आ गई, किताबों में तब्दीलियां कर दी, तहरीब आ गई, सही दीन से उन्होंने इन्हिराफ कर लिया और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को नहीं मानते। अब उनके अंदर इन्हिराफ है लेकिन कुछ अच्छाइयां भी हैं, तो अब उन अच्छाइयों की वजह से धोखा नहीं खाने का। हमारे यहाँ लोग सवाल करते हैं, कल एक साहब आए थे, वो डॉक्टर असरार, उनकी अच्छी बातें भी तो है ना, सुनने का क्या। अब आप एक आम आदमी जाहिल आदमी को बोल दे कि उनकी अच्छी बातें हैं, और वो सुनते सुनते ये सुने के वो वहदतुल वजूद पेश कर रहे हैं जो शिर्क की सबसे घिनौनी शक्ल है, हाँ, शंकराचार्य का अकीदा, फलासफा का अकीदा, हर चीज़ में अल्लाह है, हर चीज़ में, पेड़ पौधे में, आसमान में, ज़मीन में, जानवरों में, परिंदों में, यहाँ तक कि नौज़ुबिल्ला कुत्ते बिल्ली में, हिंदू जिस मूर्ति को पूछता है उसमें भी अल्लाह है। देवबंद के मौलवी साहब ने भी कहा ये वहदतुल वजूद वाले कहे, और ये सही कह रहे हैं। अगर ये सही है तो फिर सारे अंबिया गलत हैं। इब्ने अरबी को अगर सही कह रहे हैं डॉक्टर असरार, जो भी कह रहा है, तो सारे अंबिया को गलत कह रहा है। अगर अंबिया सही हैं तो ये सही नहीं हो सकता, और नहीं है, बहुत वसूख से कह रहा हूँ, अकीदे तौहीद सही कीजिए। तो ये अहले किताब के ताल्लुक से आयत नंबर 100, 101, 105, 119 ये एक आयत उनमें से पढ़ रहा हूँ मैं, कि अल्लाह ताला कह रहा है कि ऐ ईमान वालो, अगर तुम अहले किताब, जिन लोगों को किताब दी गई उनमें से एक जमात की पैरवी करोगे, तो वो तुमको ईमान लाने के बाद, मोमिन होने के बाद तुमको काफिर बना देंगे, कुफ्र की तरफ पलटा देंगे। इसका मतलब ये हुआ कि हम जिसके पीछे चल रहे हैं, जिसको लाइक कर रहे हैं, जिसको फॉलो कर रहे हैं, आजकल मीडिया की ज़बान में बोल रहा हूँ, सोशल मीडिया में लाइक और क्या क्या कहते हैं, हाँ, कोई मिर्ज़ा इंजीनियर, जाहिल आदमी, गुमराह आदमी, यहूदियों का क्या कहते हैं, शियों का एजेंट, यहूदियों के एजेंट हमारे यहाँ काम करते हैं, हमारा नौजवान मुतासिर होता है, क्यों होते हैं? उलमाए किबार को देखिए, आम तौर से उलमा जिनके बारे में ये गवाही देते हैं कि हाँ ये मोतमद है, एक आम आदमी के लिए वो देखना चाहिए, जिसके बारे में उलमा का एतराज़ है, आप बहस क्यों कर रहे हैं, क्यों चिढ़ रहे हैं, वो आलिम भी नहीं है, उसके अकीदे पर एतराज़ हो रहा है, उलमाए कराम एतराज़ कर रहे हैं, फिर आप आके एक एक से सवाल करते हैं, क्यों अपना वक्त ज़ाय करते हैं, क्यों लाइक कर रहे हैं उनको? मैं अक्सर तकरीरों में कहता रहा हूँ, खवारिज के बारे में अल्लाह के रसूल ने कहा, सहाबा से कहा कि उनकी नमाज को देखोगे तुम अपनी नमाज को कमतर समझोगे, सहाबा अपनी तिलावत को उनकी तिलावत के सामने कम, कुरान पढ़ेंगे हलक के नीचे नहीं जाएगा, ईमान से इस तरह निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार को छेद कर निकल जाता है, अपने रोजे को उनके रोजे से कम, अपनी किरत को उनसे कम, कमतर समझोगे। अब मैं सवाल करता हूँ कि आज के नौजवानों के सामने इतनी नमाज रोज़ा पढ़ने वाला कोई आ जाएगा तो वो सवाल उलमा का दिमाग पका देंगे, इतनी नमाज पढ़ते तो लाइक करना चाहिए ना उनको, फिर उनके अंदर तो खूबियाँ हैं, हाँ, ये उसूल दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मैं इसी ज़िम्न में जिक्र करूँ, कई खुतबों में तकरीरों में बयान क्यों दोहरा रहा हूँ, कि खारजियों के बारे में कहा, वो इतने नमाजी, इतने रोज़े वाले, इतने किरत वाले, मिल जाए तो कत्ल करूँगा उनको, अल्लाह के रसूल ने कहा। और एक सहाबी रसूल जिनको तीसरी चौथी मरतबा जब लाया गया शराब नशा करने के जुर्म में सजा दी गई, एक सहाबी ने कह दिया कि अल्लाह की लानत हो कितनी मरतबा वो सज़ा पाते हैं, अल्लाह के रसूल ने कहा उस पर लानत मत भेजो और शैतान की मदद न करो, तुम्हारा भाई है, बुखारी वगैरह की रिवायत है। वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह और रसूल से मोहब्बत करते हैं तो बार बार शराब पीने में पकड़े गए, उन पर लानत नहीं करनी है। नमाज बहुत पढ़ रहा है, रोज़ा बहुत रख रहा है, किरत बहुत कर रहा है, लेकिन दीन से ऐसे निकल गया जैसे तीर छेद के निकल जाता है, उसको मिल जाए तो मार देना है, उसूल कहाँ क्या निकला।
عقیدہ اگر خراب ہے اس کے پیچھے نہیں جانے کا, اس سے دوستی نہیں کرنے کا, اس سے متاثر نہیں ہونا, اس کی خوبیاں دیکھ کر یہ نہیں کہنے کا کہ اس کے پیچھے چلو, پبلک کو بولو کہ ہاں اس کے اندر تو اچھا بھی ہے, اس کی تقریر سنو, کلپ پھیلاؤ, فارورڈ کرو, نہیں. اور اگر عقیدہ صحیح ہے, اخلاقیات میں کچھ خرابی ہے, تو وہ ہمارے لیے قابل قبول ہوگا, اگرچہ اس کی غلط کو غلط کہیں گے. سعودی عرب, ترکی, ایران کی موافقت اور مخالفت میں یہ دیکھ لیجئے, وہاں سعودی عرب میں منہج صحیح ہے, عقیدہ صحیح ہے, دین کی خدمت پوری دنیا میں وہی کر رہا ہے, مسجد مدرسہ, سعودی عرب کویت, اور ایران تو ترکی, آپ اگر کھنگالیں گے تو پتہ چلے گا کہ ان کے پیکٹ ہیں اسرائیل سے, ان یہودیوں سے, نصارہ سے, ان کے یہاں شرکیات ہے. ہاں سعودی عرب میں غلطی ہوتی ہے, ہم بھی غلط کہتے ہیں, تھیٹر بن گئی, غلط ہے, لیکن یہاں تو قہوہ خانے چل رہے ہیں, ننگا پن ہے, شراب نوشی برسوں سے جو اس کی اجازت ہے, اس پر کوئی اعتراض نہیں, یہاں صحابہ کرام کو برا بھرا بولنے کا عام رواج ہے. ایران میں کہتے ہیں کہ تحریک میں ہمارے ساتھ ہیں, ہر پوری اسلامی تاریخ میں ہمیشہ ان لوگوں نے اسلام کو, مسلمانوں کو نقصان پہنچایا, اور یہی فکر ہے. یہ دیکھیے, یہ قرآن کی تعلیمات ہیں کہ ہم ولا برا, دوستی دشمنی کی بنیاد کس چیز کو بنائیں؟ عقیدے کو, توحید کو. منہج اور عقیدہ صحیح ہے تو ہمارا بھائی ہے, غلطیاں ہوگی اس کی اصلاح کی جائے. منہج اور عقیدہ غلط ہے تو ہمارا دشمن ہے, کچھ اچھائیاں بھی ہے تو اس کو ہم جو ہے اس سے متاثر ہو کے اس کا ساتھ نہیں دیں گے. یہ اصول سمجھ لیجئے. یہاں بھی یہ کہا کہ اسی طریقے سے پہلی قسم کے خطاب میں جو خارجی چیلنجز ہیں اس میں انسانوں کو تعلیم دی گئی, مسلمانوں کو, کہ اس میں ثابت قدم رہیں. دوسرا پہلو جو ہے, میں تیزی سے ختم کرنے کی کوشش کرتا ہوں, کہ مسلمان جب غزوہ احد میں نکلے تو بڑے ٹوٹے پھوٹے تھے, تعداد کفار سے کم ہے. اس میں بھی جب سامنا ہو گیا تو عبداللہ بن ابی بن سلول نے مسلمان جو 1000 کی تعداد میں تھے اس میں سے 300 کو لے کر واپس ہو گیا. کس وقت؟ جب سامنے, مدینہ میں نہیں رکا, وہاں پہنچنے کے بعد جب ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, ان کا حوصلہ بڑھا رہا ہے, ان کا گھٹا رہا ہے, مسلمانوں کا, 300 لوگ واپس آ رہے ہیں, اس میں کچھ سچے مسلمان بھی آ گئے اس کے ساتھ. بعد میں اللہ نے ذکر کیا یہ سورہ آل عمران میں, اور ان کو بتایا کہ ان کو اللہ نے معاف کیا. تو یہ معاملہ ہوا, اس کے باوجود اللہ نے پہلے حلے میں مسلمانوں کو غلبہ دیا, بعد میں مسلمانوں کو کی فتح جو ہے فتح نہیں رہی, شکست میں نہیں کہہ رہا ہوں, شکست کے سارے اسباب نہیں تھے, لیکن مسلمانوں کی فتح نہیں رہی. ہاں ایک قسم کی حزیمت ضرور ہوئی, پیچھے سے حملہ ہوا, مسلمان گھیر لیے گئے, 70 صحابہ کرام شہید ہوئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بذات خود زخمی ہوئے, آپ کے ارد گرد کئی صحابہ کرام شہید ہوئے. چنانچہ قرآن کی آیتیں سورہ آل عمران میں اس پورے منظر اور پورے نتائج اور معاملات کو بیان کرتے ہوئے آئی. ہاں اس میں ایک تو یہ ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کا ذکر ہے, کہ اگر تم صبر کرو گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوری طور سے تم کو مدد دے گا. آج آپ نے سنا کہ 3000 فرشتوں, اور اگر تم صبر کرو تو 5000 فرشتوں کے ذریعے سے تمہاری مدد ہوگی. ابتدا میں کہا کہ ان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا, یہ جو کل کے سبق کو جوڑ کے پڑھیے, کہ اگر تم صبر کرو گے, تقوی اختیار کرو گے, صبر اور تقوی یہ دو چیزیں ہوگی تو دشمنوں کی چالیں, ان کی چال اور سازشیں تمہارا کچھ بگاڑ نہیں پائے گی, یہ قرآن کہہ رہا ہے. تو اللہ نے تسلی بھی دی, حوصلہ بھی بڑھایا, اور یہ بھی ذکر کیا کہ تم میں سے دو گروہ, دو قبیلے تھے, بنو سلمہ اور وہاں کے, کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ تم کمزور پڑ جاؤ, اور اللہ ان دونوں کا ولی تھا, اور مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ پر بھروسہ کریں. ہاں اللہ نے پھر ذکر کیا, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, اللہ نے بدر کے میدان میں بھی تمہاری مدد کی, جنگ کے بدر میں جب کہ تم بہت پست تھے, اذلہ ذلیل کی جمع, مطلب بہت کمزور تھے, مسلمان ان کا مقابلہ کافروں کے مقابلے میں 1-3 کے فاصلے سے تھا, 3 پٹ تھے, ہتھیار ساری صلاحیتیں کفار مشرکین کی زیادہ, پھر بھی مسلمانوں کو موجزانہ فتح ملی, اچھے اچھوں کو سمجھ میں نہیں. تو یہ تسلیاں دی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ اگر غلبہ پانا ہے تو یہ اسباب کوئی معنی نہیں رکھتے. آج کے زمانے میں دیکھیے کہ ہم کمزور اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں, بے بس سمجھ رہے ہیں, ٹوٹے پھوٹے ہیں, ہمارے خلاف کیا کچھ ہو رہا ہے. آج مسلمان عوام تو عوام, خواص بھی ڈرے سہمے ہیں. اللہ نے بتایا کہ ایک تو اللہ کے فضل کو یاد کرو, دوسرے اس میں تعلیم دی کہ اللہ کی طرف رجوع کرو, انابت کے ساتھ, رجوع کے ساتھ. آج آیتیں پڑھی گئی, سارعوا الی مغفرت من ربکم وجنت عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین, اللہ کی مغفرت اور اس کی جنت کی طرف ایک دوسرے سے آگے بڑھو. رمضان سے بہتر موقع کون سا ہے؟ ہاں جو
متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. پھر اسی سلسلے میں آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتایا کہ مومن کون ہے، متقی کون ہے، کہ گناہ ہوتا ہے غصے کو ضبط کرتے ہیں، غلطی پر لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اور پھر جو ہے اگر کوئی فاحشہ یا گناہ کا کام ہوتا ہے تو اللہ سے مغفرت طلب کرتے ہیں. یہ صفات اپنے اندر پیدا کیجیے تو اللہ کی رحمت میں گھر جائیں گے. اسی طرح مواسات، ایک دوسرے کی ہمدردی اور معنوی روح کو پیدا کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنین. ان تعلیمات میں اور آگے جو آیتیں ہیں، ہم حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين، کہ تم کمزور مت پڑو، غمزدہ نہ ہو، تم ہی سربلند رہو گے اگر تم مومن رہو. پھر اللہ نے یہ بھی کہا کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے جبکہ تمہارے پاس ابھی تک تمہارے پاس ایسے حالات نہیں آئے، کہ تم میں سے کھرا کون ہے، صبر کرنے والا کون ہے، سچا کون ہے، وہ ظاہر ہو جائے. اسی طریقے سے اسی درمیان میں اللہ نے یہ بھی کہا کہ اگر تم کو چوٹ پہنچ رہی ہے، زخم حاصل ہو رہا ہے مقابلے میں، جنگ میں، ہاں ہمارے مخالفین بھی ہمارے خلاف محنت کر رہے ہیں، ہم کو چوٹ پہنچ رہی ہے تو کیا ان کو چوٹ نہیں پہنچ رہی ہے؟ آپ کا پیسہ خرچ ہو رہا ہے، وقت جا رہا ہے، تو کیا ان کا خرچ نہیں ہو رہا ہے؟ دنیا میں ان کو اگر تکلیف پہنچ رہی ہے تو وہ تو دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کو بھی جھیلنا ہے انہیں، اور تم کو تو دنیا میں تکلیف ہوگی تو اس کا بہترین بدلہ ملنا ہے. یہ ساری باتیں جو روحانی طور سے انسان کو قوت دینے والی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ہی لطیف انداز میں مسلمانوں کو پر ایک ملامت والا یا سرزنش والا انداز اختیار کیا کہ جب غزوہ احد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب گھیرا گیا، اور پھر مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی شہادت بھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشابہت رکھتے تھے، تو شیطان نے یہ چیخ پکار کر کے آواز لگا دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے. یہ سن کر بہت سارے صحابہ کرام بدبخت ہو گئے، کچھ لوگوں نے میدان چھوڑ دیا، کچھ کنارے بیٹھ گئے، کچھ لوگ عجیب و غریب کیفیت سے دو چار ہوئے. ہاں بعض نے کہا کہ اللہ کے رسول اگر شہید ہوئے تو جس کام کے لیے آپ ہوئے آپ بھی آگے بڑھو، جیسے انس بن نظر وغیرہ ہیں 80 گھاؤ کھا کے شہید ہوئے. بہرحال وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس سلسلے میں جو تبصرہ کیا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ان مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، محمد تو بس ایک رسول ہیں، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول گزرے ہیں، کیا اگر آپ کی موت ہو جائے. یہ موت کا لفظ رسول کے لیے قرآن استعمال کر رہا ہے، آج کل ہمارے یہاں اس کو گستاخی مانا جاتا ہے. ہاں احمد رضا صاحب کہ نہیں نہیں پردہ کر گئے، انتقال کر گئے، ہمارے صوفی اور یہ سب بولتے ہیں. ہاں قرآن گستاخی سکھا رہا ہے، حضرت ابوبکر صدیق نے بھی کہا، اللہ کے رسول نے بھی کہا. ہاں یہ پردہ کرنا کیا ہے، موت تو موت ہے. امام احمد رضا سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ قرآن میں تو ہے نا ماتا میت، کہا وہ کچھ لمحوں کے لیے، تو کہا کچھ لمحوں کے لیے موت آئی، پھر موت نہیں رہی، تو کتنی دیر کے لیے موت مانیں گے تو اللہ کی شان میں، اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی ہوگی، اور کتنی دیر کے لیے مانیں گے تو نہیں ہوگی. آپ کتنی دیر کے لیے مانتے ہو، اور کیا آپ کے پاس اصول ہے، دلیل ہے کہ اتنی دیر موت مان لو تو گستاخی نہیں ہے؟ بکواس بات ہے. موت کا نہ آنا اللہ کی شان ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے موت کا لفظ کا اطلاق کرنا یہ آپ کی شان میں گستاخی نہیں ہے. بہرحال یہ توحید کی دلیل بھی ہے. تو اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ رسول بھی ایک شخصیت ہے، آپ سے پہلے بھی رسول گزرے، اگر آپ دنیا سے چلے جائیں تو کیا تم دین سے گر جاؤ گے؟ اس میں اور اس سے پہلے ایک اور بھی بڑی تعلیم دی گئی ہے کہ مسلمانوں کو، سچے راستے پر چلنے والوں کو، شخصیتوں کو دیکھ کر اپنے فیصلے نہیں متعین کرنا چاہیے. آپ کا کیا مقصد ہے زندگی کا، آپ کے دین کا، آپ کے منہج کا، جو راستہ ہے، جو تقاضا ہے، جو مقصد ہے وہ سامنے ہونا چاہیے. فلاں بزرگ فلاں کے پیچھے چل رہے ہیں، اگر وہ شخصیت نہیں ہے تو آپ گھر بیٹھ جائیں گے؟ نہیں. شخصیات سے آدمی کو دین کو منہج کو نہیں جوڑنا، ان سے مدد بھی جا سکتی ہے، اگر وہ نیک صالح ہیں، متقی ہیں، تو دیگر جو جائز راستے ہیں وہ سارے معاملات کیے جائیں گے، لیکن ان پر اس طرح انحصار نہیں ہوگا کہ اگر کوئی شخصیت نہیں ہے تو ہم اپنا کام دھندا چھوڑ دیں، اپنے مشن سے پیچھے ہٹ جائیں. ہاں تو اسی طرح نصارہ سے جو پہلے حصے میں کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آسمان کی طرف اٹھا لیا گیا تو ان کو بھی سرزنش کی گئی کہ حضرت عیسیٰ اگر نہیں ہے تو کیا تم ان کی تعلیمات اور دین کو چھوڑ دو گے، اس راستے پر نہیں چلو گے؟ عام عیسائیوں اور ان سے ذکر کیا گیا. اسی طریقے سے مسلمانوں کی شکست اور کمزوری کے اسباب کیا ہوتے ہیں. ٹائم کتنا زیادہ ہو گیا کیا ہے، 5-7 منٹ ہیں؟ ہاں مسلمانوں کی حزیمت اور ان کی پستی کے اسباب اس سورہ میں غزوہ احد کے تناظر میں آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. آیت نمبر 152 میں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلمانوں کا آپس میں اختلاف ہونا،
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घाटी पर, आगे सामने पीछे पहाड़ी थी, सामने उफारे मक्का का लश्कर, साइड में घाटी थी, एक रास्ता था, वहाँ आपने 50 तीरंदाजों को मुकर्रर किया और कहा कि हमें फतेह मिले या शिकस्त, किसी भी हाल में नहीं छोड़ना ये जगह को, इस जगह को। हाँ, लेकिन जब पहले हल्ले में मुसलमानों को गलबा हासिल हुआ, कुफ्फारे मक्का जो है मैदान छोड़कर भागने लगे और मुसलमान गमाले गनीमत समेटने लगे, तो उस तरह उस वक्त जो है यहाँ इख्तलाफ हुआ। बाद सहाबा ने कहा कि ये तो भाग गए हैं, चलो हम भी माले गनीमत समेटते हैं, ये माल की मोहब्बत आ गई, इंसान थे। तो उनके अमीर जो हैं, क्या सईद अब्दुल्ला बिन जुबैर जो भी नाम था, उन्होंने मना किया कि अल्लाह के रसूल सल्लम की सख्त ताकीद थी कि किसी भी हाल में ये महाज नहीं छोड़ना, इस जगह से नहीं हटना। नहीं माना, 50 में से 40 ने जगह छोड़ दी, 10 बचे। खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो उस वक्त कुफार की तरफ से थे, उन्होंने देखा कि मौका अच्छा है, ये जगह छोड़ दी इन लोगों ने, पीछे से आके घाटी की तरफ से हमला किया। और पहले जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को माने हुए सहाबा कराम 10 लोग वहां रुके थे, पहले वो शहीद हुए। जब सख्ती होती है तो अच्छे बुरे दोनों निपटते हैं, ये बदल बात है कि उनका दर्जा मकाम बहुत ऊंचा होगा, अजर सवाब मिलेगा ला। तो पहले वो हुए, फिर मुसलमान लश्कर आगे बढ़ गया, रसूलुल्लाह सल्लम पीछे थे। खालिद बिन वलीद जब पीछे से आए तो अल्लाह के रसूल सल्लम ज़्यादा करीब थे और वहाँ ज़्यादा लोग नहीं थे, 7 अंसारी सहाबी, 2 मुहाजिर गिर गए, 7 अंसारी एक के बाद दीगरे शहीद हुए, और फिर 2 मुहाजिरीन में से एक तलहा और दूसरे बचे, वो भी जख्मी हुए, दूसरे बाद में सहाबा कराम इनके मुकाबला करते करते, दिफा करते करते पहुँचे। तो ये जो सूरत हाल थी, मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफ हुआ, कुरान ने कहा कि तुम इख्तलाफ हुए, अल्लाह ने हत्ता क्या है, तुमको जो तुम पसंद करते थे वो जब देख लिया, वह हत्ता इज़ा फशील तुम वह हत्ता इज़ा क्या है मिम्बाद मा अराकुम मा तुहिब्बून, तुमको जो पसंद था वो देखने के बाद तुमने इख्तलाफ किया और ऐसा ही तुम और नाफरमानी की अल्लाह के रसूल, तो रसूल की नाफरमानी और इख्तलाफ। सहाबाए कराम ने एक गलती की, शिकस्त फतेह का मंजर बदल गया, 70 सहाबा शहीद हुए, नबी करीम सल्लम जख्मी हुए, कुफार ने जो है बहुत जो दबे कुचले हुए थे वो चढ़कर बोलने लगे। कितना बड़ा, एक गलती से आज हम और आप कितनी हदीसों सुन्नतों का इनकार कर रहे हैं, कितना आपस में इख्तलाफ कर रहे हैं। तो मुसलमानों का आपस में इख्तलाफ, इसी तरीके से हमारे गुनाह और मासियत, इन लदीना तवल्लौ इन लदीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तकल जमान इन नमस तजल लहुम शैतान, कि जो दो ग्रोहों की मुठभेड़ हुई उस दिन जिन मुसलमानों ने पीठ दिखाई, मैदान छोड़ा, उनको शैतान ने बहका दिया था। क्यों? बेबाजे माँ का सबू, उनकी बाज कारस्तानियों और कमाइयों की वजह से। लेकिन बाद में उन सहाबा के बारे में अल्लाह ने खुद कह दिया, वलकद अफा अफल्लाहु अनहुम, हाँ, और अल्लाह ने अब उनको माफ़ कर दिया। लेकिन उनकी एक गलती का खमियाजा सबको भुगतना पड़ा। इसमें दर्स है, सबक है कि इख्तलाफ हो, गुनाह का काम हम अगर करते हैं तो हम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हैं। अगर कोई दुश्मन मुसलमानों पर फतेह पा रहा है तो ये उसकी ताकत नहीं है, ये हमारी कमजोरी है गुनाहों की। और एक वजह कि ताल्लुक बिल अशखास, शख्सियतों से जुड़े रहना, हम कुछ शख्सियात से जुड़े हुए हैं, उस बुनियाद पर जो है ये मोहम्मद रसूल अली के तालीमात का जिक्र किया, उस तनाजुर में हम देख सकते हैं। इसी में इत्तेबा की अहमियत मालूम पड़ती है कई जगह पर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात में भी और जनाब मोहम्मद रसूलअल्लाह के वाक़यात में भी, कि अगर हम चाहते हैं कि हमको फ़तेह, कामयाबी, कामरानी, अल्लाह का तकर्रुब मिले तो पैगंबर की, उनकी तालीमात की इत्तेबा करना चाहिए। इस तरीके से कुरान और सुन्नत को यहाँ एक शॉर्ट में कि मुसलमानों को फतेह गलबा अल्लाह की मदद की निकात से मिलती हैं, हाँ, तो पहली चीज़ उसको उनको मुलख़्स किया जाए सूरह आल इमरान की रोशनी में, तो कुरान और हदीस पर तमस्सुक, मजबूती से थाम लेना। हाँ, अल्लाह ने कहा वकैफ तकफुरूना व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह व फीकुम रसूल, तुम कुफ्र कैसे कर सकते हो जबकि तुम पर अल्लाह की आयतें पढ़ी जाती हैं, तुम्हारे दरमियान रसूल हैं, आज हमारे दरमियान हदीसें हैं, कुरान है, फिर भी मुनकर हदीस बन जा रहे हो, फिर भी फला और फला से मुतासिर हो रहा, कोई वहदतुल वजूदी, कोई राफजी, कोई खारजी, उससे मुतासिर हो जा रहे हैं। कुरान हदीस पकड़े रहोगे ना तो ये सब चीजें नहीं आएगी, ये कह रहा है कुरान। हाँ, यातसिम बिल्ला, जो अल्लाह को सहारा बनाएगा, मजबूत पकड़ेगा, फकत हो दिया इला सिरात मुस्तकीम, तो वो सिरात मुस्तकीम की राह पाएगा, हिदायत पाएगा। दूसरा, ये पहली चीज है मुसलमानों को कुव्वत और फतेह मिलने के सबब में,
दूसरी चीज है अल्लाह का तक्वा, या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह हक्का तुकाती वला तमुतुन इल्ला वा अंतुम मुस्लिमून, ऐ ईमान वालों अल्लाह से वैसे डरो जैसा डरने का हक है। दूसरी आयत से इसकी तशरीह होगी कि जितनी तुमको ताकत है उतना डरो, उतना शरीयत पे अमल करो। वत्तकुल्लाह वला तमुतुन इल्ला वा अंतुम मुस्लिमून, और तुम्हारी मौत जब भी आए तो तुम न मरो मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान रहो, अल्लाह के दीन की ताबेदारी करने वाले रहो, इसी हालत में तुम्हारी मौत आनी चाहिए। अब हम नहीं जानते कि कब मौत आनी है, इसलिए हर वक्त मौत के लिए अपने आप को तैयार रखना चाहिए। ये दूसरी चीज़ है। सबसे पहले देखिए ये सूरह आयत नंबर 101 से लेके 105 6 तक ये निकात पढ़ जाइए, हाँ अक्सर हम पढ़ते हैं इसकी वायद तसीम बेहबिल्ला, उसके बाद है कि अल्लाह को और जमात को लाजिम पकड़ना, अल्लाह की रस्सी कुरान और हदीस और जमात को इकट्ठा होकर, वातसीमु बिहब्लिल्लाह जमीया, अल्लाह की रस्सी को सब लोग मिलकर इज्तिमाईयत जमात, और रस्सी कुरान के साथ हदीस हट नहीं सकती, दीन सिराते मुस्तकीम, इस दीन को सब मिलकर मजबूती से थाम लो। वला तफर्रकू, और फिरका ना बनो। अब हमारे यहाँ लोग बोलते हैं कि एक आदमी बिदत करे, फिरकाबंदी के सारे उसूलों को इख्तियार करे और मुत्तहिद हो जाए, ये दावत देते हैं, और हम जब उसको तौहीद और इत्तबाए सुन्नत की बात करते कहते हैं कि ये इख्तिलाफ पैदा कर रहे हैं। इख्तिलाफ आप पैदा कर रहे हैं, बिदतों से इख्तिलाफ हुआ है, नए नए उसूलों से इख्तिलाफ हुआ है। अगर इख्तिलाफ और फिरका बंदी ख़त्म होना है तो अल्लाह की रस्सी को पकड़ना होगा, और अल्लाह की रस्सी कुरान और हदीस है, बिदत नहीं है, खुराफात नहीं है, लोगों के बनाए हुए बात के उसूल नहीं है, जहमियत कदरियत खारजियत सूफियत ये सारी चीज़ें जो अल्लाह की रस्सी नहीं है, अल्लाह की रस्सी है कुरान और सुन्नत, जो अल्लाह के रसूल ने कहा कि मेरे दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, जब तक इनको मजबूत थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। चुनांचे अल्लाह की रस्सी को मजबूत पकड़ लो और फिरका ना बनो, और अल्लाह की नेमत को याद करो जो तुम पर अल्लाह ने की थी कि तुम आपस में शदीद दुश्मन थे, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों को जोड़ दिया, और अल्लाह की नेमत के जरिए इस्लाम के जरिए तुम सब भाई भाई बन गए। आयत का तर्जुमा कर रहा हूँ, वकुन तुम अला शफाकू फ्रति मिनन्नार, और तुम जहन्नम के दहाने के बिल्कुल किनारे पर पहुँच चुके थे, अल्लाह ने उससे तुमको बचा लिया। अल्लाह इसी तरह से अपनी आयतों को तुम्हें खोल खोल कर बयान करता है ताकि तुम हिदायत पा जाओ। चौथी चीज जो मुसलमानों की फतह के लिए जरूरी है, अम्र बिल मारूफ और नहीं मुनकर, इन्हीं आयतों के बाद अल्लाह ने कहा वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर, तुम में से एक जमात या तुमको ऐसा होना चाहिए कि खैर की तरफ दावत देती हो, मारूफ का हुक्म दे बुराई से रोके। अगर बुराइयों से रोकने का सिलसिला ख़त्म हो जाए किसी समाज में और बुराइयां आम हो जाए तो अल्लाह का अजाब आता है। कुरान हदीस की बहुत सी दलीलें इस पर शाहिर है, यहाँ भी कहा गया कि यही लोग फलाह पाने वाले हैं। ये आयत नंबर 104 है। आयत नंबर 105 में कहा कि दीन के सिलसिले में इख्तिलाफ को तर्क कर दिया जाए। वला तकूनु कल्लज़ीन तफर्रक़ू वख्तलफ़ू मिन बाद मा जाअहुमुल बय्यिनात, उन लोगों की तरह ना हो जाओ कि जो बय्यिनात वाज़ह दलीलें आ जाने के बाद तफरके में पड़ गए, इख्तिलाफ में कर गए। दलीलें आ जाने के बाद इख्तिलाफ ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन इनके यहाँ था। पहले कौन लोग थे? यहूद और नसारा थे जिनके फिरके बने, और आज कौन ही कर रहा है? जो बिदती हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये मुफस्सिरीन कहते हैं, सहाबा ताबईन और अहले तफसीर कहते हैं कि जो यहूद और नसारा का तरीका था इख्तिलाफ का तफरुक का, वो हमारे यहाँ अहले बिदत और अहले अहवा का है, जिन्होंने नए नए उसूल तरीके ईजाद करके कुरान हदीस के रास्ते से अलग रास्ता बनाया। वह उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, इनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। इस आयत के इस सूरे के फवायद में तस्करा करते हुए कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है या मरियम उक़्नुती, बस दो तीन मिनट में ख़त्म हो रहा है, या मरियम उक़्नुती ली रब्बी की वस्जुदी वरकई मार रहा कहीं, कि ऐ मरियम, अल्लाह ने हज़रत मरियम को खिताब करके कहा कि अपने परवरदिगार की फरमाबरदारी करती रह और उसके लिए सजदा कर और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। यहाँ जो किताब में लिखा है इन्होंने कि वस्जुदी इनफरादी नमाज के लिए सजदे का लफ्ज़ है, वरकई मार रहा के इन रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, ये जमात की बात हो गई। तो पहली चीज़ यहाँ किताब में नहीं है, मैं कह रहा हूँ कि इस आयत से ये मालूम हुआ कि औरतें मुसलमानों के साथ जमात के साथ नमाज पढ़ सकती हैं। कुरान की इस आयत से क्या मालूम हुआ कि औरतें जमात से नमाज पढ़ सकती हैं, ख़वातीन, एक बात। और यहाँ जो अहले तफसीर ने बयान किया कि इनफरादी के लिए नमाज के लिए अल्लाह ने सजदे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और इज्तिमाई के लिए जमात के लिए रुकू का, सजदा रुकू से अफजल है, इससे ये भी इशारा है मिलता है जो हदीसों में मौजूद है कि औरत की नमाज मस्जिद की बजाय घर में ज़्यादा अफजल है, इसमें कोई शक नहीं, घर में अफजल है, लेकिन अगर औरत
मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाना चाहती है तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि अल्लाह की बंदियों को अल्लाह के घरों में जाने से न रोको। किसी को ये हथियार नहीं मिला है, इख्तियार नहीं मिला है। हाँ, हज़रत उमर भी मना नहीं कर सके अपनी बीवी को मस्जिद जाने से, जैसा कि लोग मशहूर है बयान करते हैं, मुझे कहीं दलील नहीं मिली। बल्कि उनकी बीवी हज़रत आतिका से उनके एक बेटे ने कहा कि क्या तुम्हें मालूम है कि हज़रत उमर तुम्हारे शौहर पसंद नहीं करते कि तुम मस्जिद जाओ? कहा अगर ऐसा है तो मना क्यों नहीं करते? कहा मना इसलिए नहीं करते कि अल्लाह के रसूल ने मना करने से मना किया। तो हज़रत आतिका ने कहा कि अल्लाह की कसम जब तक वो मना नहीं करेंगे मैं मस्जिद जाती रहूँगी, और वो जाती रही। हज़रत उमर ने कभी मना नहीं किया, पता नहीं कैसे मशहूर हो गए कि हज़रत उमर ने मना किया। हाँ, इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरे में, आज जो हमारी तरावी शुरू हुई थी यहीं से, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम बिर को नेकी के आला दर्जे को उस वक्त तक नहीं पहुँच सकते जब तक अपनी महबूब चीज़ों को अल्लाह के रास्ते में खर्च न करो। शेख इब्ने उसैमीन का इस सिलसिले में फरमान है कि एक इंसान को, एक मुसलमान को चाहिए कि इस आयत पर गौर करें और कम से कम एक मरतबा गौर करें कि अपने माल में से जो चीज़ तुमको पसंद है ना, अपने माल और असबाब में, जो मिल्कियत और प्रॉपर्टी में, माल में जो पसंद है, उसको अल्लाह के रास्ते में सदका करे ताकि वो उसके ज़रिए से अलबिर के मकाम को पा सके। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरह मुबारका में आखिर में कहा कि दो औरतों को नमूने के तौर पर पेश किया। एक ज़ौजा इमरान जो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा थी, अल्लाह ने बताया कि उनकी नीयत सच्ची थी अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए, और उन्होंने कहा कि अल्लाह मेरे पेट में जो बच्चा है मैं उसको तेरे दीन के लिए वक्फ करना चाहती हूँ। महर्रा का लफ्ज़ है। हाँ, लेकिन जब औरत लड़की पैदा हुई तो उन्होंने अफसोस किया कि मैं तो मर्द को समझ के लड़के को लगाना चाहती थी लेकिन ये बच्ची है। बहरहाल फिर भी उनकी नीयत सच्ची थी तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस खातून को भी बरकत दी, आला मकाम से नवाजा। ये दूसरी खातून है मरियम, हज़रत मरियम बिनते इमरान, अल्लाह ने उन पर एहसान किया और उनके बेटे को नबी बनाया जो उलुल अज़्म पैगंबरों में से थे, और ज़बरदस्त उनको मुजज़ात दिए गए और इस सूरह मुबारका को इस मुबारक ख़ानदान के नाम पर मौसूम किया गया। चुनांचे ये सूरत गोया औरतों के लिए एक रमज़ है, उनके लिए हिदायत का एक सामान है। इसी तरह इस सूरत में कई और भी पहलू हैं जिनका तस्करा इन्होंने इस तनाजुर में किया कि ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवात, शहवतों और दुनिया की ख्वाहिशात मुज़य्यन की गई इंसान के सामने। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये मुज़य्यन करने वाला शैतान है, कुछ ने कहा अल्लाह। तो हकीकत में अल्लाह है जो इम्तिहान ले रहा है और सबब बन रहा है शैतान। आखिर में अपनी बात को ख़त्म करने से पहले शेख अब्दुल मालिक के एक बात का इशारा करूं कि इस सूरत के आखिर में जो दुआएं हैं, इन्ना फी खल्क़िस समावात वल अर्ज़ के तनाज़ुर में आगे दुआ है रब्बना इन्नका मन तुदख़िलिन नार फ़क़द अख्ज़यता, कि परवरदिगार यकीनन जहन्नम में तूने जिसको दाखिल कर दिया तूने उसे रुसवा कर दिया, वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और ज़ालिमों को कोई बचाने वाला मददगार नहीं है। रब्बना इन्नना समिअना मुनादिया युनादी लिल ईमान अन आमिनु बिरब्बिकुम फ़आमन्ना, रब्बना फ़ाग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन नार। ये पूरी दुआएं पढ़ जाइए, बड़ी शानदार। शेख अब्दुल मालिक ने इस तनाजुर में बहुत लंबी और बहुत प्यारी और बहुत ज़बरदस्त बहस की है, मैं उसे पेश नहीं करता हूँ। सिर्फ दो तीन बातें हैं कि एक जो इन्होंने कहा कि कुरान और सुन्नत में जो दुआएं अल्लाह ने और रसूल ने बयान किया ना, वो दुआएं इंतहाई जामे और माने हैं। अब हमारे यहाँ लोग दूसरों की, बुज़ुर्गों की, फला सिलसिले की दुआएँ और नई नई बनाई हुई दुआओं की तरफ लपकते हैं, समझते हैं कि तीर मार रहे हैं, गोबर में तीर मारते हैं, वो तीर उनका बेकार है। हकीकत में सोचिए थोड़ी देर के लिए कि अल्लाह के कलाम से ज़्यादा बलीग, रसूलुल्लाह सल्लम से ज़्यादा कामिल कोई कलाम बना सकता है, संवार सकता है? इस ज़िम्न में शेख ने जो तफसील बयान किया अल्लामा इब्ने क़य्यिम और अल्लामा इब्ने तैमिया और दीगर उलमा के अक़वाल की रोशनी में कि एक इंसान की क्या ज़रूरत है, एक शर जो हमको लाहिक हो गया, बीमारी है मतलब इसको हटाया जाए, एक शर जो हमको नहीं आया है, आ सकता है, ख़तरा है, उससे बचाव रखे अल्लाह, एक खैर जो हमको हासिल है उसकी हिफाजत हो, एक खैर जो हमें नहीं मिला है वो हमको मिल जाए। यही जितनी चीज़ें हम मांगते हैं ये चार किस्मों में आती हैं। इस दुआ में ये चारों चीज़ें हैं, दुनिया की भी और आखिरत की भी। हाँ, इस दुआ में और अल्लाह रसूल की इन दुआओं में ये सारी चीज़ें। इस ज़िम्न में शेख ने बहस करते हुए नऊज़ु बिल्लाह मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, जो अल्लाह के रसूल खुतबे में दुआ करते थे कि अपने नफ्सों के शुरूर से और आमाल की सय्यिआत से, इसका नफ्स का शर और आमाल की सय्यिआत, आमाल का की बुराई यानी एक अंदर से आती है और आमाल की बुराई एक ये है कि इंसान खुद जो बुराइयाँ कर रहा है, एक ये है कि उसके नतीजे जो आ रहे हैं उसमें शर की सारी किस्में आ गई, इनको समेट दिया गया और फिर उस पर तफसीली गुफ्तगू करते हुए बहुत सारी
दिलचस्प और यानी मुफीद बातें बयान की हैं। काश के मौका होता मैं इस दिन में शेख ने अल्लाह के रसूल सल्लम की एक दुआ जो हज़रत सिद्दीक़ को सिखाई थी, अल्लाहुम्मा फातिर अस्समावात वल अर्ज़ आलिम अल गैब व शहद, हज़रत अबू सिद्दीक़ ने कहा था कि सुबह शाम कहने की दुआ सिखाइए, तो सही रिवायत है अल्लाह के रसूल ने कहा सुबह शाम और सोने के वक्त यह दुआ पढ़ो। मैं तर्जुमा कर रहा हूँ, तेज़ी से गौर से सुनिए कि ऐ अल्लाह आसमानों और ज़मीन के पैदा करने वाले, गैब और शहादा गैब और हाजिर को जानने वाले, रब कुल शैई व मलिकहू हर चीज़ के रब परवरदिगार मालिक और मालिक, हाँ मैं अशहदु मैं गवाही देता हूँ कि तेरे सिवा कोई महबूद बरहक लायक इबादत नहीं है। और आगे आप ये इतने वसीला है ये, उसके बाद दुआ क्या है, औदुबे का मिन शर्र नफसी, मैं अपने नफ्स के शर से पनाह में आता हूँ तेरी, हाँ व मिन शर्र शैतान व शिर्क ही, और शैतान अब उसके शिर्क के शर से, वह अन अख्तरिफ अला नफ्सी सुअन, और इस बात से तेरी पनाह चाहता हूँ कि अपने नफ्स पर कोई बुराई का इर्तिकाब करूँ, नुकसान पहुँचाऊँ, और अजुर रहूँ इला मुस्लिम, या किसी मुसलमान तक उसका नुकसान पहुँचाऊँ। तो पहले दो में है कि अपने नफ्स और शैतान से, ये मंबाए शर है, शर इन दोनों चीज़ों से पैदा होता है, और शर जब आता है तो खुद को नुकसान पहुंचाता है इंसान या दूसरों को, ये दोनों चीज़ों से, यानी शर के पैदा होने की जगह से भी पनाह सिखाई और उसके नतीजे की जगह से भी पहुंचाई। इसी जिम्न में तशरीह करते करते सोने के वक्त की दुआ का भी शेख ने जिक्र किया कि अल्लाह इस तनाजुर में कि अल्लाह और रसूल ने जो दुआएं बताई हैं ना उसमें लफ्ज का भी फ़र्क नहीं करना चाहिए। सोने के वक्त एक सहाबी को अल्लाह के रसूल ने, बुखारी किताबुल वजू की आखिरी हदीस है कि अल्लाह के रसूल ने कहा कि जब तुम सोने जाओ तो वजू कर लो, वजू करने के बाद दाहिनी करवट लेट कर ये कलिमात कहो, अगर तुम्हारी मौत हो जाए तो फितरत पर मौत होगी, अल्लाहुम्मा अस्लम तो वज नफ्सी इलैक व फवस तो अमरी इलैक व अलजा तो ज़हरी इलैक रग़बतन व रहबतन इलैक ला मलजा वला मिन जमीन का इल्ला इलैक वला मन जा मिन का इल्ला इलैक अल्लाहुम्मा आमंतु बिकिताबिकल लज़ी अरसल मौका नहीं है। इसमें अल्लाह ताला का खौफ, उससे उम्मीद, उससे मोहब्बत, तीनों चीजें शेख अब्दुल मालिक ये इबादत के तीन बुनियादी अनासिर हैं। अल्लाह की इबादत हम करते हैं ईमान में, तो ये तीन चीजें होना चाहिए, अल्लाह का डर भी, अल्लाह से उम्मीद भी, अल्लाह से मोहब्बत भी, इस दुआ में तीनों चीजें हैं। और फिर आखिर में जब अल्लाह के रसूल ने ये दुआ सहाबी को सिखाई तो कहा कि पढ़ के सुनाओ, तो उन्होंने जब दोबारा पढ़ के सुनाया तो कहा आमन तो बे किताबे का लजी अनज़लता व बे नबीका की जगह उन्होंने कह दिया व बे रसूल का लजी अरसलता, अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं जो मैंने बताया था वही कहो, रसूल नहीं नबी कहो। इससे पता चला कि नबी सल्लम की और अल्लाह की जो दुआएं हैं हमको वही लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए, उसमें चेंज नहीं करना चाहिए। तो ख़ास तौर से जो मासूरा, हाँ अगर हमको एक कोई ज़रूरत है, उद्ऊनी अस्तजीब लकुम अल्लाह ने कहा है, किसी इंसान को कोई ज़रूरत है वो अपने अल्फाज में कोई चीज़ ज़रूरत की मांगता है, मान सकता है, लेकिन उसको मसनून का दर्जा नहीं देगा। अब जिक्र और वजीफ़े के तौर पर पीर साहब की कलिमात को, मेड इन इंडिया दुआओं को अगर कोई पढ़ रहा है और अल्लाह के रसूल की हदीसों को छोड़ रहा है, उसको कमतर समझ रहा है, तो वो बहुत बड़ा महरूम है। अल्लामा इब्ने तैमिया ने कहा और दूसरे उलमा का भी कौल इन्होंने नकल किया कि दुनिया में अगर कोई शख्स चाहे बड़े से बड़ा मशायख और सिलसिले ही के क्यों ना लोग हों, अगर उन दुआओं में मशगूल होकर अल्लाह और रसूल की दुआओं को छोड़ता है तो ये बहुत बड़ी महरूमी है। सबसे जामे माने दुआएं अल्लाह और रसूल की दुआएं, और रसूलुल्लाह सल्लम की दुआएं महफूज भी हैं। अगर आप दुआओं के कलिमात और मजामीन पढ़ोगे तो उसमें तौहीद साबित होगी, अब आपकी बंदगी बढ़ेगी। रसूलुल्लाह सल्लम किस अंदाज में अल्लाह से मांग रहे हैं, मतलब अल्लाह के रसूल खुद भी मोहताज हैं। और अगर आप अल्लाह के रसूल की दुआओं पर गौर करेंगे मानो और मतलब कि किस मौके पर आपने क्या मांगा, तो आपको यह भी यकीन होगा कि आप सच्चे रसूल हैं। एक मुसाफिर सफर से निकलने के लिए क्या क्या सोच सकता है, आप पूरी दुआ पढ़ लीजिए, अल्लाह के रसूल ने वो सारी चीज़ें समेट दी है दुआ में। एक एक शबे कद्र में क्या मांगना चाहिए, छोटी सी दुआ में उसकी मुनासबत से दुआ बताई, किस मौके पर क्या दुआ मांगनी चाहिए। अब यहाँ भी देखिए, सोने के वक्त वजू करके दुआ पढ़ने के लिए कहा, तो वजू करेगा तो आदमी जाहिरी तहारत हो गई, और फिर ये दुआ पढ़ रहा है तो बातिनी तहारत हो गई, बातिनी तहारत में ईमान की सारी बुनियादें आ गई उन कलिमात के अंदर। तो दुआएं वही मांगी जाए जो अल्लाह और रसूल से है, और ये कुरान की दुआ जो यहां है, इनको कुरान और हदीस की दुआओं को बतौर खास तौर से उसके माना मफहूम को समझकर हमको याद करना चाहिए, अपने लिए विर्द बनाना चाहिए। दुआओं से मुतालिक और भी कुछ अहम बातें बताई हैं जो इंशाअल्लाह मुख्तलिफ दूसरे दुरूस और मौक़ों पर बयान की जाएंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वह हमें कुरान को सीखने समझने और उसके हुकूक को समझकर उसे अदा करने वालों में शामिल फरमाए, और दुनिया आखरत में कामयाबी से नवाजे, हर किस्म के फितने और अजाब से महफूज रखे। वा आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।